Good morning, students. How are you? I hope you are fine at your place. And I advise you don't move from your house, because nowadays we are suffering, we are facing a deadly disease. So try to keep yourself in your homes. So now I am going to teach you the chapter Ishwaran the Storyteller. This is 9th class. Okay, the chapter's name is Ishwaran the Storyteller. Yani the person whose name is Ishwaran, and he is a storyteller. Jo story batata hai, he is a storyteller who tells about the stories. Story, he also create the stories. Jo story create karta hai, aur he always keep the suspense in this in the all the stories. So now what I am going to tell you about the writer of the chapter. The writer of the chapter is R. K. Lakshman. He was born in 1921 and was died in 2015. Was also a great writer. He used to write about for the children, especially he was expert in stories. So from this chapter we will discuss, or in this chapter we will discuss what we are going to discuss: the story of Ishwaran, Mahendra and Ganesh. These are three main characters in this story. Characters of the chapter: Mahendra is a supervisor in the firm. Ganesh is a friend of Mahendra. Ganesh is a friend of Mahendra. Ishwaran, Mahendra's cook, is a cook of Mahendra. So in this story, the story covers all the three characters. But most important character in this story only two. One is Mahendra and second is Ishwaran. और आपको पता है कि टाइटल में क्या है? टाइटल में Ishwaran is a main character. टाइटल शो कर रहा है Ishwaran. इसका मतलब this is a main character of the story. But Mahendra और Ishwaran जो है, they are together. वो दोनों साथ हैं. And Ganesh is used here only for one time. Only the name of Ganesh is used in this story, that Mahendra is telling what happened with him when he was living with Ishwaran to Ganesh. Ganesh ko Mahendra apni story bata raha hai. Okay, so now these are the main characters and important points of this chapter, that life of Mahendra. First of all, I will tell you about the life of Mahendra. What he was doing, what was the position of the man, these type of things will be explained by me. Incident of tree, second point. Okay, maybe both are equal. Third is elephant story by Ishwaran with suspense. अब मैंने क्या किया है? Suspense लिखा, because elephant story which will be told by Ishwaran, he will create a lot of suspense in this story. And how he will describe, how he will explain the story, that is the most important thing about Ishwaran. Ghost story by Ishwaran, second week ghost story batayega wo. And resolving to live by Mahendra. Uske baad mein last mein hai resolving to live by Mahendra. So my dear friends, I am going to tell one by one about the story. First of all, Mahendra is a junior supervisor in a company, in a firm. And what was the duty of Mahendra? That his company used to send him different places, like dam, like a bridge, any construction company, any construction site, he used to go there. Okay, and ऐसी ऐसी जगह जाता था जहां पे मतलब बहुत ही दूर सिटी से, far from the city. And nothing was good for Mahendra in this we can say job, but only one thing was special for Mahendra. He kya, uska jo cook tha Ishwaran used to go with him, hamesha uske sath rehta tha, cook ko hamesha le jata tha. And Mahendra was unmarried, he was a bachelor. Okay, so whatever condition, in whatever condition he adjust himself, apne aap ko adjust kar leta tha Mahendra. And उसके साथ रहता था उसका कुक. एंड यू नो Ishwaran वॉज वेरी गुड कुक. मे बी इट इज अ लॉन्ग प्लेस, मे बी इट इज अ डेजर्टेड प्लेस, मे बी
नथिंग इज देयर, बट ईश्वर की इतनी काबिलियत थी कि ही प्रोड्यूस वेजिटेबल्स, वी डोंट नो फ्रॉम वेयर, लेकिन वो ऐसी ऐसी जगह से वेजिटेबल्स प्रोड्यूस कर देता था जहाँ पे कोई उम्मीद ही नहीं होती. नो शॉप्स वर देयर, जहाँ पे उसकी ड्यूटी होती थी ना महेंद्र की, नो शॉप्स वर विजिबल देयर, एनी वी कैन से किलोमीटर जो दूर दूर, मतलब दूर दूर तक सिटी नहीं थी, ऐसी ऐसी जगह पे कोई शॉप्स नहीं थी, नो ह्यूमन बींग वर देयर, बट लेकिन ईश्वर कैन प्रोड्यूस द वेजिटेबल. ह्यूमन बींग का मैंने इसीलिए नाम लिया है क्योंकि ह्यूमन बींग से मतलब सोप से हो जाता है. वैसे तो लोग थे कंस्ट्रक्शन साइट पे, लेकिन ईश्वरन जो था, जैसे दुकान वगैरह नहीं थी वहाँ पे, कोई सोप नहीं थी सब्जी की वेजिटेबल्स की, लेकिन ईश्वरन हैज अ टैलेंट, पता नहीं कहाँ से प्रोड्यूस कर देता, और इतनी डिलीशियस, ही यूज टू मेक डिलीशियस वेजिटेबल फॉर महेंद्र, इसीलिए महेंद्र लाइक वेरी वेरी मच ईश्वरन. नाउ वन थिंग इज दैट, बट मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग अबाउट ईश्वरन दैट ही वॉज ऑल्सो ए गुड स्टोरी टेलर, स्टोरी अच्छी अच्छी बताता था. एंड वॉट वॉज द रूटीन ऑफ महेंद्र, महेंद्र का रूटीन क्या था? गेट अप अर्ली इन द मॉर्निंग, टेक हिज ब्रेकफास्ट एंड वेंट टू द साइट, अपनी साइट पे चला जाता था. एंड आफ्टर दैट ईश्वरन क्या करता था, वो भी पहले घर की साफ सफाई करता था, है ना, यूज टू वॉश ऑल द हाउस. उसके बाद में ही यूज टू टेक ही ऑल्सो बाथ एंड टेक हिज लंच, और ड्यूरिंग आफ्टर लंच, लंच लेने के बाद में उसके पास क्या थी, कुछ कुछ बुक्स थी, स्टोरी विच वॉज रिटन बाय द तमिल राइटर्स. ये जो स्टोरी है ये भी तमिल से रिलेटेड है, ठीक है, क्योंकि ये जो नाम है ईश्वरन, इसी से पता चल सकता है कि ये तमिल से रिलेटेड है. तो वो क्या करता था, उन स्टोरीज को पढ़ता था, और वो स्टोरीज पढ़ते पढ़ते खुद एक बहुत ही अच्छा स्टोरी टेलर मतलब बन गया. ही ऑलवेज क्रिएट सस्पेंस एंड सरप्राइज इन हिज स्टोरी. और ऐसा कैसे करता था वो, व्हेन महेंद्र केम इन द इवनिंग, जब शाम को आया, और ही यूज टू कम, आता था वो, तो ईश्वरन और महेंद्र दोनों खाना खाने के बाद में महेंद्र ईश्वरन के पास बैठता था, एंड ईश्वरन यूज टू टेल हिम द स्टोरीज, ईश्वरन उसको स्टोरीज बताता था. एंड यू नो एक नॉर्मल बाप को वो इतना बड़ा चढ़ा के बोलता था दैट इट लुक्स वेरी, वी कैन से इट लुक्स वेरी सस्पिशियस, बहुत ही ज़्यादा सस्पिशियस लगती थी महेंद्र को स्टोरी. जैसे कि आई एम गोइंग टू टेल यू द वंस इंसिडेंट, फर्स्ट ऑफ ऑल क्या होता था, ईश्वरन जो था उसने ऐसी कोई बात, उनकी आपस में बातें होने शुरू हो गई. तो जैसे कि मान लो आई एम गिविंग एग्जाम्पल दैट वन डे आई वॉज पासिंग फ्रॉम द फॉरेस्ट एंड आई सॉ अ ट्री वॉज लाइंग ऑन द रोड, इट इज अ नॉर्मल सेंटेंस ना, बट ईश्वरन वुड से अबाउट दिस सेंटेंस, अगर ईश्वरन को बोला जाए तो वट ही वॉज वट ही विल से अबाउट दैट, ही वुड से इट वॉज ए डार्क नाइट एंड इट वॉज रेनिंग वेरी हैवीली एंड आई वॉज पासिंग थ्रू द फॉरेस्ट, देन सडनली आई सॉ ए बिग ट्री लाइक ए बिस्ट वॉज लाइंग ऑन द रोड. मतलब इतना क्रिएट करता था, इतना सस्पेंस क्रिएट करता था, अगला मतलब अगला एकदम से कीन ऑब्जर्वर हो, मतलब कीनलेसली एकदम से मतलब कहते हैं कि इंटरेस्ट के साथ सुनता था उसकी स्टोरी. दैट वॉज द आर्ट ऑफ ईश्वरन. तो इट वॉज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर द स्टोरी टेलर, हर चीज में सस्पेंस क्रिएट करना, सरप्राइज देना अगले को. तो महेंद्र वॉज ऑल्सो यू नो वेरी मच प्लीज्ड विद हिम, उसके साथ बहुत खुश था, और उसको टीवी वगैरह किसी की जरूरत नहीं होती थी, यूज टू लिसन द स्टोरीज फ्रॉम ईश्वरन. सो दैट वॉज गोइंग ऑन, सब कुछ चल रहा था, सब कुछ बढ़िया चल रहा था, फर्स्ट क्लास चल रहा था. फिर एक दिन क्या हुआ, महेंद्र और ईश्वरन आपस में बातें कर रहे थे, तो एक एलिफेंट के बारे में डिस्कस किया महेंद्र ने ईश्वरन से. तभी ईश्वरन ने क्या किया, एलिफेंट को कुछ बहुत ज्यादा बड़ा चढ़ा के बता दिया उसने. वट डिड ही टेल अबाउट द एलिफेंट, दैट वॉट डिड ही से, दैट एलिफेंट स्टोरी बाई ईश्वरन विद सस्पेंस, यानी एलिफेंट स्टोरी बाई ईश्वरन विद सस्पेंस. ईश्वरन ने कहा कि सर डू यू नो द एलिफेंट्स आर ऑल्सो वेरी डेंजरस, इफ दे आर इन एंगर दे कैन डिस्ट्रॉय ईच एंड एवरीथिंग. महेंद्र वुड से दैट हाउ, देन ही यूज टू टेल हिम दैट ही टोल्ड हिम वट, उसने कहा कि वन डे एन एलिफेंट केम इन माई स्कूल, वी चिल्ड्रेन वर स्टडिंग इन द स्कूल एंड एलिफेंट केम एंड ही वॉज वेरी वी कैन से डेंजरस टाइप ऑफ एनिमल, ओके ना, एंड वॉज बिहेविंग लाइक ए डेंजरस एलिफेंट, ही वॉज कमिंग वेरी फास्ट डिस्ट्रॉइंग वट एवर वॉज इन हिज वे.
सब कुछ डिस्ट्रॉय कर रहा था, वट एवर पेड़ों को उखाड़ रहा था, ओके और इट लुक्स वेरी डेंजरस. व्हेन द चिल्ड्रन सॉ हिम, जब बच्चों ने उसको देखा, दे ऑल वेंट इनटू द क्लासरूम, सभी बच्चे क्लासरूम में चले गए. इवन द टीचर्स वर ऑल्सो ऑन द वी कैन से टॉप ऑफ द बिल्डिंग, दे हैड ऑल्सो रन अवे फ्रॉम दैट प्लेस. एंड एलिफेंट वॉज यू नो डिस्ट्रॉइंग ईच एंड एवरीथिंग, बहुत कुछ नष्ट कर रहा था. I was studying in a junior class. Who was saying? Ishwaran was saying to Mahendra. I was studying in a junior class and I had a stick. Maybe he was not having a stick. He told that I had taken a stick from the teacher and moved toward the elephant. I was just straight looking in his eyes and was ready to attack. And the elephant, the elephant was also ready to attack on me. Is that clear? He was also ready to attack on me. Then suddenly I stuck him with a stick and he had run away from that place. That was my bravery, that I have saved my school's children life. That was the story told by Ishwaran to whom? Mahendra. Mahendra was also surprised to listen that, but actually he was not taking any interest to reply. He was also listening him. So that was also happening. So elephant story is also completed. That I told you. Next is, one day they were also sitting during the night. Both were talking. Then suddenly Ishwaran told Mahendra. Mahendra ki ek achhi aadat thi, wo bhoot pret ko nahi manta tha. Wo kehta tha ye sab bakwas hai, main in cheezon ko nahi manta. Ishwaran ne usko kya kaha ki sir, I have seen the skull of a person. मैंने एक पर्सन की स्कल देखी है. कहाँ? यहीं इसी एरिया में. गॉट इट? तो महेंद्र बोला ये सब बकवास है. नहीं बोलो, स्कल के अलावा कुछ और हड्डियाँ वगैरह भी हैं, मैंने ये भी देखी हैं. बोला नहीं नहीं मैं इन चीज़ों को नहीं मानता. और फिर इसमें बोला कि आई नो दैट ए घोस्ट इज लिविंग हियर, यहाँ पे कोई भूत रहता है. महेंद्र बोला, महेंद्र को थोड़ा गुस्सा आ गया, बोला गो एंड स्लीप, आई डोंट बिलीव ऑन दिस टाइप ऑफ थिंग्स. ईश्वरन चला गया. अब महेंद्र भी सो गया, तो महेंद्र को लगा कि हो सकता है ईश्वरन नाराज हो गया हो. तो सुबह देखा तो ही वॉज ऑल्सो चिल, ईश्वरन वॉज वेरी हैप्पी एंड ऐसा बिहेव कर रहा था कि नथिंग वॉज हैपन यस्टरडे. एंड दे वर डूइंग देयर डेली रूटीन. महेंद्र वॉज गोइंग इन हिज ऑफिस. एंड यू नो महेंद्र की एक आदत थी, इन द नाइट ड्यूरिंग द इवनिंग एक फुल मून होता था, बोले तो अच्छी रात वो चांदनी रात होती थी. तो वो क्या करता था, थ्रू द विंडो के थ्रू वो फुल मून को निहारता था चांदनी में, है ना. तो द सेम वाज आल्सो हैपनिंग, वो सब कुछ निहार रहा था वहाँ पे. एंड सडनली व्हाट हैपेंस, जब वो निहार रहा था उसने कुछ रिफ्लेक्शन देखा, समथिंग वॉज मूविंग अप एंड डाउन, इट वॉज मूविंग अप एंड डाउन. देन ही सॉ, ऐसा लग रहा था जैसे कोई लेडीज है ना. ही saw it. और फिर उसको वो रियलाइज हुआ कि ईश्वर ने मुझे क्या बताया था. दैट वॉज द वुमेन, घोस्ट ऑफ वुमेन अकॉर्डिंग टू ईश्वर. ईश्वर ने उसको बताया था. महेंद्र वॉज टेरिफाइड, वो डर गया बुरी तरह से. एंड जस्ट ट्राई टू स्लीप, इतना भयंकर डर गया वो, बहुत ही बुरी तरह से डर गया और वो सो गया. उसकी रात बड़ी मुश्किल से कटी. He spent his night very hardly. He was unable to, you know, walk. Completely sweat. Pasina aa gaya uske pure body pe. And early in the morning, Ishwaran was coming. Ishwaran was coming there. And he was offering food to Mahendra, breakfast. And aisa matlab, aisa feel hi nahi kiya. Aur phir Ishwaran ne kaha ki, maine bola tha na, bhoot rehte hai yahan pe. I told you about the woman ghost. लेकिन महेंद्र ने उसको सुना, लेकिन अनसुना करके ही रन अवे टू ऑफिस, अपने ऑफिस गया. एंड तुरंत उसने लेटर लिखा, दैट वाज द रिसॉल्विंग टू लीव बाय महेंद्र. महेंद्र ने तुरंत वहां से क्या ले ली, लीव ले ली. एंड ही हैड रन अवे फ्रॉम दैट प्लेस. तो डियर स्टूडेंट, इट वाज द समरी ऑफ द चैप्टर. गॉट इट? समरी इज कंप्लीटेड बट नॉट द चैप्टर. नेक्स्ट टाइम we will discuss from our book also. I will tell you about the word meanings. I will tell you about the more important sentences which are very important for your study. Got it?
So today I have completed that summary. I hope you have enjoyed it. Thank you. Bye everyone.